हज़रत अबू अयूब रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से रवायत है कि एक शख्स रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आकर कहने लगा, मुझे कोई ऐसा काम बतलाइए जो मुझे जन्नत के करीब और जहन्नम से दूर कर दे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वो काम ये है कि तू अल्लाह की इबादत करे और किसी को उसका शरीक ना करे और नमाज कायम करे और ज़कात दे और नाते को मिला दे। जब वो पीठ फेर कर चला तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर ये इन बातों पर चला जिनका हुक्म किया गया है या मैंने जिनका हुक्म किया तो जन्नत में जाएगा।